अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप? ठीक ठाक, उम्मीद करते हो खैरियत से होंगे। दोस्तों मेरे पास एक वीवो Y20 मोबाइल है। Y20 Y12 तो सेम ही है ये। तो इसका मसला ये है कि दोस्तों इसकी जो स्पीकर है इसकी आवाज़ नहीं आती। तो इसका मेन स्पीकर काम नहीं करता। इस पे काम करना है और इसको फिक्स करना है, ठीक है दोस्तों। तो ये ऑन हो जाए, आपको चेक कराता हूँ कि इसकी जो है ना साउंड साउंड का मसला है। बाकी इस पे ट्राई लगी हुई है दोस्तों, किसी भाई ने इसको बनाने की कोशिश की है, उसकी समझ नहीं लगी तो फिर जो है ना कस्टमर मेरे पास ले आए। तो इंशाल्लाह इसका ये वाला फॉल्ट हमने फिक्स करना है। तो किस तरह फिक्स होगा मैं आपको स्टेप बाय स्टेप जो है ना ये समझाता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो सेट ऑन हो जाए, ये मैं आपको चेक भी करा देता हूँ इसकी साउंड, कि इसकी साउंड का मसला है ये। तो यहाँ पे ये मैं इसको ओपन करता हूँ और यहाँ पे देखें, ठीक है दोस्तों, यहाँ पे कोई साउंड नहीं है। तो इसका ये वाला फॉल्ट फिक्स करना है, तो बाकी मज़ीद मैं आपको आगे चेक कराता हूँ। अच्छा दोस्तों, मीटर को लगाना है अपना डायोड मोड पे। तो यहाँ पे इस आईसी पे इसको हीट दी हुई है और इस आईसी को भी हीट दी हुई है। तो इसका जो साउंड का मसला है, इसकी ऑडियो ये वाला आईसी है AWIN आईसी। तो ये वाला आईसी चेंज करेंगे और ये वाले आईसी को बाद में देखेंगे। तो इसके अलावा मैं आपको मज़ीद चेक कराता हूँ दोस्तों, कि यहाँ पे आप अगर इसका GR चेक करते हैं ना, ये तो ये सही देखिए, ये GR आ रहा है, इसका ओके आ रहा है। तो GR से काम नहीं बनता, इसके वोल्टेज भी आएंगे। ये सारा कुछ चेक करेंगे, ये सारा कुछ ओके बताएगा। और आप वोल्टेज चेक करेंगे, इसको ऑन करके ये वोल्टेज भी देगा, ठीक है, 4.11 वोल्टेज। तो ये सारे GR इसका ओके आ रहा है। और यहाँ पे 9 नंबर और 10 नंबर ऊपर की तरफ, 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 नंबर, यहाँ पे देखिए ये रीडिंग आ रही है और 10 नंबर पे भी रीडिंग आ रही है। यहाँ पे सीधा 10 नंबर पे रीडिंग आनी चाहिए और 11 नंबर पे आनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो ये दोनों इसके स्पीकर के पार्ट है, तो यहाँ पे ये रीडिंग आ रही है दोस्तों, ठीक है। और इसके वोल्टेज यहाँ पे 4.11 वोल्टेज भी आ रहे हैं। लिहाजा इस कंडीशन में ये होता है कि दोस्तों ये वाला जो आईसी लगी है इसको चेंज करना पड़ता है, ये ख़राब हो जाती है। और बाज़ दफ़ा इसको रिबाल करके भी लगा सकते हैं और इसको हीट डाल के भी इसको उठा के दोबारा रख दें और फिर भी चेक कर सकते हैं। इससे भी मसला हल हो जाता है दोस्तों, ठीक है। तो वोल्टेज चेक कराता हूँ मैं आपको, फिर भी इसको पहले मैं उठा के लगाता हूँ और जब इसको चेक करेंगे देख लेंगे कि ये काम करता है या नहीं करता। तो ये ऑडियो ऐसी है, इसको मैं उठाऊँगा आराम आराम से। और यहाँ पे ये नीचे किसकी रिक्वायर्ड है, इसको देखना होता है कि ये फ्रेश है या किस कंडीशन में है, ठीक है दोस्तों। तो उसके बाद इसको लगाएंगे। तो नीचे ये वाले जो पॉइंट है, ये वाला ये थोड़ा सा छोटा है, इसको मैं थोड़ा सी पेस्ट डाल के इसको रिस्टोर कर लेता हूँ, ताकि ये वायर सारे अच्छे से कनेक्ट हो सके सारे, ठीक है दोस्तों। तो इसको रिसोल्व करने के बाद पहले मैं इसी ऐसी को लगाऊंगा और देखूंगा कि इसके लगाने के बाद क्या रिज़ल्ट आता है। अगर इसके लगाने के बाद दोबारा से इसका कोई रिज़ल्ट नहीं आता, तो ये दोस्तों चेंज कर लेंगे। ये चेंज करेंगे इंशाल्लाह। चेंज करके मैं आपको दिखाऊंगा कि मसला हमारा इस आईसी से है, ठीक है दोस्तों। तो ये आईसी पहले इस पर किसी भाई ने ट्राई किया है, चेंज किया है या जो भी किया है, तो देख लेते हैं इसको चेंज करने के बाद क्या रिज़ल्ट आता है, ठीक है। वरना आपको मैं इसका नीचे का जो है ना बोर्ड का ये GR चेक कराऊंगा मैं, ठीक है दोस्तों। तो स्टेप बाय स्टेप इस तरह काम करना है और देखना है कि इसका मसला हल होता है या नहीं होता। आईसी को देख के लगाना है, उल्टी डायरेक्शन में बिल्कुल नहीं लगाना दोस्तों। तो ये ऊपर 4 नीचे 4 और ये सारे नीचे 6 है ये। तो इस तरह ये आईसी लगेगी, ये इस तरह, ठीक है दोस्तों। तो ये ऐसी लग चुकी है। अब बहुत ठंडा होता है, मैं आपको रिज़ल्ट चेक कराता हूँ और इसको ज़्यादा देर हीट नहीं देनी होती, ठीक है दोस्तों। अच्छा दोस्तों, ये लगाने के बाद फिर भी सेम कंडीशन है इसकी, साउंड फिर भी नहीं आ रही, ठीक है दोस्तों। तो साउंड फुल है लेकिन इसकी साउंड बिल्कुल नहीं आ रही। मैंने वॉल्यूम फुल रखा हुआ है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे आपको मैं चेक कराता हूँ कि
जो वोल्टेज की मैं बात कर रहा था, यहाँ पे वोल्टेज ओके आते हैं। ऊपर वाला 9वां और 10वां पॉइंट है, नीचे वाला 10वां और 11वां पॉइंट है, ठीक है। तो उसी को देखना है, मैं आपको चेक कराता हूँ। ये वाले 2 पॉइंट, ये यहाँ पे देखें, ये यहाँ पे नीचे से देख लेता हूँ कि अब यहाँ पे वोल्टेज नहीं आ रहे इनके 4, 5, 6, 7, 8, 9। यहाँ पे रख लेता हूँ मीटर पर 20 वोल्टेज पे, ठीक है दोस्तों। और ये ऊपर है, ये इसके यहाँ पे देखिए, यहाँ 4 शरा, यहाँ पे देखिए ये 10 और ये 11, 4 शरा 17 इस पे आ रहा है। इसके सीधा ऊपर 10वां और ये 9वां, ये देखिए 4 से 17 इस पे वोल्टेज ये आ रहे हैं, वोल्टेज आ रहे हैं। यहाँ पे 5वां और 6ठा ये 0.20, तो ये भी ओके है दोस्तों। ये यहाँ पे वोल्टेज आ रहे हैं, लेकिन इसकी साउंड काम नहीं कर रही। तो इस कंडीशन में दोस्तों ये साउंड ऐसी चेंज करेंगे कि और लगा के देखेंगे, चेंज करने के बाद देखते हैं कि क्या रिजल्ट आता है, ठीक है दोस्तों। तो इसकी आर डिवाइस वही है जो मैंने आपको उतार के दिखाई थी। अब इसको चेंज करके देखते हैं कि चेंज करने पे क्या रिजल्ट आता है। तो इसकी आप अगर जी आर चेक करेंगे, इसका जी आर ओके आएगा, जी आर में कोई ख़राबी नहीं आएगी। तो इसकी जो है ना, वोल्टेज चेक किया मैंने, तो वोल्टेज भी ओके आ रहे हैं ये, ठीक है दोस्तों। तो अब ये ऐसे चेंज करके देख लेते हैं कि इसको चेंज करने के बाद क्या रिजल्ट आता है, ठीक है दोस्तों। तो ऑलरेडी मेरे पास पड़ी है ये ओरिजिनल ऐसी। तो ये मैं बोर्ड से उतारता हूँ दोस्तों, मुझे पता नहीं होता ये ठीक है या ख़राब है, लगा के ही पता चलता है कि ये काम कर रही है या नहीं कर रही है, ठीक है। तो इसको चेंज कर लिया है। अब इसको जो है ना, इंशाल्लाह ये बहुत ठंडा होता है, इसका रिजल्ट फिर चेक करते हैं कि इसका क्या रिजल्ट आता है। तो यहाँ पे ये बहुत ठंडा हो चुका है दोस्तों। तो अब इसको लगा के देखते हैं, ऑन करके देखते हैं। मैं थोड़ा सा ठंडा हो जाए मजीद आपको चेक कराता हूँ। अच्छा दोस्तों, तो ये दोनों ऐसी जो है ना, ये ऑडियो की है ये, ठीक है। तो ये है AWIN-IC, इसको मैंने चेंज कर लिया, ठीक है दोस्तों। और ये थी ये WD/WCD 900 अपना 9370, ये भी ऑडियो ऐसी है दोनों, ठीक है दोस्तों। तो ये दोस्तों अब इसको लगा के दिखाता हूँ आपको कि इसका क्या रिजल्ट आता है, ठीक है दोस्तों। तो इसको लगाने के बाद देखते हैं कि इसका क्या रिजल्ट आता है। तो ये दोनों ऑडियो की ऐसी थी दोस्तों, तो दोनों मैंने जो है ना ये चेंज किया है दोस्तों। इसमें छोटी जो ऐसी लगी थी ऑडियो वाली, वो ओके थी, और जो बड़ी थी वो ख़राब थी। तो इसमें और कुछ बनाया कुछ नहीं है, जस्ट जो है ना ऐसे ही चेंज की है, ठीक है दोस्तों। बाकी ये सेट ऑन होता है, मैं आपको ये चेक कराता हूँ कि इसकी साउंड आ गई है या नहीं आई। तो पहले भी चेक कराई थी मैंने आपको, इसकी साउंड नहीं थी। अब दोबारा आपको चेक कराता हूँ कि इसकी साउंड आ गई है या नहीं आई, ठीक है दोस्तों। तो थोड़ा सा ये ऑन होने में टाइम ले रहा है, तो यहाँ पे वेट करना है। और बाकी ये देख लेते हैं कि इसका जो है ना साउंड का मसला हल हुआ या नहीं हुआ हमारा। तो थोड़ा सा टाइम ले रहा है ऑन होने में, ये चल गया है। अब आ जाते हैं सेटिंग में, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पे आ जाते हैं साउंड पे, और यहाँ पे आ जाते हैं रिंगटोन पे। तो रिंगटोन की शायद इसकी आवाज़ देख लेता हूँ मैं, साउंड इसकी कम है या, तो ये इसको चेंज कर लेते हैं। यहाँ पे फुल आवाज़ है। तो अब इसकी आवाज़ आ रही है दोस्तों, ये आवाज़ आ रही है, इसकी कम है, स्पीकर ख़राब है इसका। आवाज़ इसकी आ रही है दोस्तों, लेकिन स्पीकर कम है। अब इसकी स्पीकर ख़राब है, स्पीकर की वजह से आपको आवाज़ सुनाई नहीं दे रही। मैं जो है ना ये अभी आपको चेक कराता हूँ, दोबारा चेक कराता हूँ। तो दोस्तों ये मैंने पंखे बंद कर दिए, अब आपको चेक कराता हूँ। ये यहाँ पे देखिए आवाज़ आ रही है,
ठीक है दोस्तों, ये आवाज़ आ रही है इसकी, तो स्पीकर ख़राब है इसका। ये देखो जिसकी वजह से जो है ना ये आवाज़ कम आ रही है। ये देखें, अब भी आवाज़ आ गई है इसकी। ठीक है दोस्तों, ये आवाज़ आ गई। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा साउंड का मसला फिक्स हो चुका है। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में आपको कुछ ना कुछ ज़रूर सीखने को मिला होगा। मेरी वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।